तुमसे तुमसे ये नहीं हो पाएगा। क्या क्या तुम इससे किसी की जान ले पाओगे? जब तुम छोटे थे, पड़ोस के बच्चों से लड़ाई होती थी तो मार खाकर आ जाते थे, पर तुमने उन्हें कभी नहीं मारा, कभी किसी पर हाथ तक नहीं उठाया, तो अब कैसे मारोगे? हाँ? और आपने मम्मी, क्या आप इससे किसी की जान ले पाएंगी? पापा ने आपको कितना मारा पर आपने एक बार भी पलटकर जवाब दिया? मैं करूंगा, कोशिश करूंगा, कर लूंगा। मुझे